गाइस, अगर आपको ये देखना है कि ओईटी एग्जाम में स्पीकिंग को कैसे पास करना है, और वो सारे लोगों के लिए और वो सारे नससों के लिए जो लोग ये सोचते हैं कि ओईटी स्पीकिंग बहुत डिफिकल्ट है और उनको पता नहीं है कि कैसे प्रिपेयर करना है, उन लोगों के लिए आज मैं एक बहुत बढ़िया वीडियो लेके आ रहा हूँ। मेरे ख्याल से हिंदी में आज तक ऐसा कोई वीडियो बना नहीं है, लेकिन मैं आज आप लोग के लिए बनाया हूँ। थोड़ा लंबा वीडियो है, लेकिन जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं एक कैंडिडेट से बात कर रहा हूँ ओईटी स्पीकिंग कैसे होता है, और वो एक एग्जाम सिनेरियो में कैसे एग्जाम में होता है, वैसे ही मैं ओईटी स्पीकिंग करने जा रहा हूँ। और मैं उस वीडियो के खत्म होते ही मैं उनको सिखा रहा हूँ कि उनकी क्या क्या गलतियां हैं और उनको कैसे इम्प्रूव करना है और उन्होंने क्या क्या अच्छा किया। इसी चक्कर में ये वीडियो बहुत लंबा हो गया है, लेकिन जो लोग सच में ओईटी पास करना चाहते हैं और ओईटी सीखना चाहते हैं, उन लोगों के लिए ये वीडियो सच में गोल्ड माइन है। बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, तो चलो बिना कोई देरी के इस वीडियो में घुसते हैं। होपफुली आपको पसंद आएगा, और अगर आप चाहते हो कि आप भी ऐसा स्पीकिंग मेरे साथ करें, तो प्लीज मुझे मैसेज कीजिए मेरे इंस्टाग्राम पर, और मैं आपके साथ बहुत ही जल्द कॉन्टेक्ट करूंगा। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। माय नेम इज श्रुति जोशी एंड आई एम वन ऑफ द रजिस्टर्ड नर्सेस वर्किंग इन दिस हॉस्पिटल एंड आई विल बी योर असाइंड नर्स ड्यूटी ऑन टुडे। सो फॉर आवर बेटर कम्युनिकेशन, कुड यू प्लीज टेल मी योर नेम एंड एज? माय नेम इज कल्पना एंड माय एज इज 42। ऑलराइट कल्पना, so as can I see from your source documentation, you are admitted into the hospital and you are suffering from the chronic pulmonary disease, is it correct? Yes, I have been having this diagnosis since I think it's been 10 years now, and this is not going very well with me. All right, so I am here to discuss about smoking cessation, so may I proceed with it? Oh yes, go ahead please. All right, so have you ever tried to get rid of smoking cessation? Oh yes, I have tried plenty of times, and the good news is that I have cut down my smoking to a very good extent, I would say. And I think I was smoking almost 3 or 4 packets per cigarette a day, but now I have cut it down to 1 packet only. So I think that is a very big drastic change, and I have done that recently. All right, I appreciate you, but sorry to say that already. Now you are also taking smoking in excess. So okay. It is also not good for your health. And now I'm here to tell you about the long term effects of smoking. So may I proceed? Oh yes, you can. But to be honest, I would say I have, you know, taken a lot of advice and I have seriously cut down a lot. But I don't think so I will be able to cut down a bit more, because I think I have drastically cut it down, and I think I cannot do it anymore. And I don't want any advice on that part, at least. All right, I acknowledge your concern, but please try to understand that, as I told you, it is very harmful for your health. So please try to understand that if you are consuming smoking in excess, so it will lead to some health issues. So I will tell you about the long term health effects, smoking can cause cancer no matter how many years you have been smoking, and risk for developing cancer can increase each time you light up cigarette. I think it will clear to you. To be honest, you know, I know all the ill effects. I know that smoking can cause cancer, and I am aware of all the, you know, the effects it would have on my life. But you don't understand where I am coming from. I have a very stressful life, and I have 3 children to manage. I work as an insurance, you know, company. I work under an insurance company, and there's a lot of stress involved in my life. And smoking cigarette is one of my stress buster, and I think I will keep continuing that. I hope you understand this point. Oh, well, I do certainly understand your situation, but please try not to be worried. I will explain you another option that you can follow. The cigarette smoking is not the one best option. There are so many best options. You can try those ones. So may I tell you the other options? Yes, please go ahead. What are the options you are suggesting? Well, firstly, we find out the triggers.
And then there are so many Campix tablets available in the market, and there are some electronic cigarettes are present in the market, so that you can use, because it's like Campix tablets can reduce your craving, and the electronic cigarette will smoke, like electronic cigarette smokes not harmful for you. So please, once you try this kind of product, it may be helpful for you. I think I have tried all these, but I will give it a try anyway, because you're saying, but I think I cannot completely cut down. You know what I mean? Well, don't worry. We will make a plan together, and we will make a date so that we can plan accordingly. So we can fix a date so that you can reduce your smoking. Mm-hmm. Yes, I will try to do that for sure. Thank you. All right. So now, and there are so many other supports are present. You can join the anonymous group, in which there are so many things can distract you, like you are doing cooking and making a attractive food for you. So if you distract yourself from the craving, then it will definitely help you. So please try to try this strategies. Mm-hmm. It would be helpful for you. Yes, no, that's fine. And can you tell me anything which can help me to reduce my stress levels, please? Well, you can take a deep breathing exercises and do meditation. Go a peace, like you can sit up in a peace environment, so that your stress will become low. And like, if you like listening music, then please listen music. And deep breathing exercise, do meditation, and join yoga classes. It will definitely help you to reduce your stress. Oh, that's fine. Thank you so much, Nurse, for helping me. All right. So I think I clear your all doubts. If you have any doubt, then please let me know. I will definitely clear your all doubts. Okay. Thank you. All right. Thank you for your cooperation. How did you feel? How was the speaking? Now is the fun part. I don't know. What do you... Okay. There was some hesitation. Okay. I see. Whenever I do corrections with my students, I do it in certain way. So I think I will do the same thing with you as well. Okay. So I will start with the corrections, what I found out. Okay. And then I will also tell you the good points, what you have done. Okay, so that you should know your strength. At the same time, you can work on your weakness as well. Okay, so I would say initially when you started the speaking, you said a sentence called you are suffering from chronic pulmonary disease, right? Or exacerbation of chronic pulmonary disease. Do you know when we use the word suffering? Yeah. What is the exact meaning of suffering? Yes. सफरिंग एक ऐसा वर्ड है जो कैंसर के लिए ज्यादा यूज करते हैं या एक कोई ऐसा डिजीज जो बहुत तकलीफ देता है लोगों को. सफरिंग मतलब एक पिटी वर्ड है वो, ठीक है. वो एक ऐसा वर्ड नहीं है जो आप लोग यूज कर सकते हो रेगुलर स्पीकिंग में, ठीक है. तो आप हमेशा डायग्नोज वर्ड यूज कर सकते हो. आई कैन सी फ्रॉम योर नोट्स दैट यू आर डायग्नोस्ड विथ एक्सर्वेशन ऑफ क्रोनिक पल्मोनरी डिजीज, जो भी है, सीओपीडी या जो जैसा भी है. सो ऑलवेज कीप इन माइंड, डोंट यूज एनी नेगेटिव सेंटेंसेस इन योर स्पीकिंग. ओके, सो दैट इज योर फर्स्ट करेक्शन. आई वुड से मैं आपकी गलतियां नहीं निकाल रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ कि आप और कैसे बेटर कर सकते हो, ठीक है. सो प्लीज डोंट टेक इट इन एनी रॉन्ग. एंड आई थिंक द सेकंड बिगेस्ट प्रॉब्लम आई फेल्ट वॉज यू आर यूजिंग अ लॉट ऑफ फिलर वर्ड्स. फिलर वर्ड्स को कैसे मैं समझाऊँ? फिलर वर्ड्स को बोला जाता है जैसे आप लाइक, LIKE, ये जो लाइक है ना, आप कंटिन्यूअसली यूज करते हो, तो उसको हम फिलर वर्ड्स बोलते हैं. और वो हम कब यूज करते हैं पता है? जब हमें समझ में नहीं आता है कि आगे हमें क्या बोलना है, और हम मन में जब सोच रहे हैं कि हमारा नेक्स्ट सेंटेंस क्या होना चाहिए, तो उस टाइम हम ये वर्ड्स हमारे अंदर से अपने आप निकलता है, राइट. सो वो चीज कम करना है, क्योंकि आई थिंक दैट इज वेरी हाई. आई वुड से अगर मैं काउंट करूं तो ऑलमोस्ट आपने 20 बार से ज्यादा बोला होगा. ओके, and when this video will be out, you just look at yourself as well. Okay, but always
कीप इन माइंड श्रुति कि आप बहुत अच्छा स्पीकिंग कर रहे हो, ठीक है, इनिशियल जो मेरी एग्जामिनेशन या मेरी ऑब्जर्वेशन से मुझे जो समझ में आया है, आप स्पीकिंग तो अच्छा कर रहे हो, लेकिन आप जिस वजह से आपको शायद नहीं मिलेगा मार्क्स, वो आपको समझ में आना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो अब तक मेरे ख्याल से अब तक आपको कोई बताया नहीं है कि आप ये सब कर रहे हो जिसकी वजह से आपकी मार्क्स कम हो सकती है, ठीक है। और मैं शायद कुछ कुछ ऐसी भी बातें बोल दूंगा, शायद किसी किसी को बुरा भी लगेगा, क्योंकि मैं बहुत स्ट्रेटली बोलता हूँ, क्योंकि आई वॉन्ट द बेस्ट आउट ऑफ यू, आई डोंट वॉन्ट यू टू फेल एट एनी कॉस्ट, सो आई विल टेल यू वॉट आई फील, आई एम नॉट हियर टू यू नो इम्प्रेस यू समथिंग की चलो यार अरे अखिल सर ने बहुत अच्छे से स्पीकिंग, आई एम नॉट हियर फॉर दैट, आई एम हियर टू गिव यू सम एडवाइस, टू गिव यू सम नॉलेज, ओके, सो प्लीज टेक इट दैट वे। तो आई थिंक ये आपको कम करने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगा खुद पे, क्योंकि अगर आपको ये नहीं पता है कि आप नेक्स्ट क्या बोलने वाले हो, तो आप डेफिनेटली वो लाइक या कुछ ना कुछ यूज करोगे, ठीक है। तो आपको प्रिपेयर्ड रहना है कि इसके बाद मुझे क्या बोलना है, उसके बाद मुझे क्या बोलना है, तो जब तक आपको वो आइडिया नहीं मिलेगा ना, तो आप बीच में ये सब बोलोगे ही बोलोगे। एक या दो बार यूज करना ठीक है सर, हाँ ठीक है, लेकिन हर एक चीज में यूज करना, हर एक सेंटेंस के बाद यूज करना, वो कान में चुभने लग जाता है, क्योंकि ये आपको समझ में इसलिए नहीं आएगा क्योंकि आप स्पीकिंग में बिजी हो, लेकिन सामने वाला आपकी गलतियां खोजने के लिए बैठा है, तो वो इस पे गौर डालेगा, आप नहीं गौर डालोगे, आप सोचोगे यार बोल तो दिया मैंने, लेकिन सामने वाला तो आपकी गलतियां निकालने के लिए बैठा है ना, तो वो पकड़ सकता है आपको, तो क्यों उसको एक नेगेटिव चीज देना, ठीक है। तो अगर आप मुझसे पूछोगे कि आप सर मैं फिलर वर्ड कैसे हटाऊं, ठीक है, तो बी प्रिपेयर्ड, आपको पता होना चाहिए कि इसके बाद आपको क्या बोलना है। अगर आप एकदम ब्लैंक हो, अगर आपको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा क्या बोलना है, तो सबसे बेस्ट चीज ये करना है कि सपोज आपको अभी कुछ बोलना है, या फिर आपको अभी नेक्स्ट सेंटेंस के बारे में या नेक्स्ट बुलेट पॉइंट्स में आपको जाना है सपोज, ठीक है, और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको कैसे शुरुआत करना है, ठीक है, तो आप क्या करना है, ज्यादा सोचना नहीं है, जो भी आप बोलने जा रहे हो उसका एक टॉपिक तो होगा ना, जैसे आप स्मोकिंग सेसेशन के बारे में बात करने जा रहे हो सपोज, लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या बोलना है उसको लेके, तो आप लाइक ये सब करते रहोगे। तो उससे बेटर क्या करना है, उस टाइम में जब आप सोच रहे हो ना, उस टाइम पेशेंट से क्वेश्चन पूछ लेना है उस चीज से रिलेटेड, जैसे स्मोकिंग सेसेशन के बारे में पूछना है आपको, आपको समझ में नहीं आ रहा है कैसे क्या बोलना है, तो बोलना है डू यू नो एनीथिंग अबाउट स्मोकिंग सेसेशन, अब उसको क्वेश्चन पूछ दिया आपने, अब एग्जामिनर के ऊपर है कि उसको जवाब देना है, अब वो या तो हाँ बोलेगा या तो ना बोलेगा, है कि नहीं, लेकिन तब तक आप अपना सोच सकते हो कि मैं क्या बोलूं, उसका जो भी आंसर हो कोई मतलब नहीं है आपको, क्योंकि आपको टाइम मिल जा रहा है एक्स्ट्रा कुछ सोचने के लिए, रादर देन बोलते बोलते मत सोचो, क्योंकि बोलते बोलते सोचोगे तो आपको फिलर वर्ड घुसाना पड़ेगा बीच में, क्योंकि आप ज्यादा देर चुप रह भी नहीं सकते हो, अगर आप एक सेकेंड से ज्यादा गैप ले रहे हो इसका मतलब आप अटक रहे हो, तो आप क्या करोगे बीच में लाइक यू नो वॉट ये सब यूज करोगे, सो दैट फॉर ये सब जो फिलर वर्ड्स है इसको फिलर वर्ड्स बोलते हैं, तो ये एक्सेसिव यूज है, तो वो चीज को कम करिएगा, और ये ना पर्पसफुली कम होता है, ठीक है, ये पर्पसफुली कम होता है, कभी भी अपने आप कम नहीं होगा, आप पर्पसफुली इसको कम करोगे कि चलो अब मेरा 5 मिनट का स्पीकिंग होने जा रहा है, मुझे फिलर वर्ड्स कम करके यूज करना है, आपको एक कॉन्शियस डिसीजन लेना है कि मुझे कम करना है, तब वो ऑटोमेटिकली कम होगा, लेकिन आप सोचोगे नहीं मैं प्रैक्टिस करती रहूंगी बहुत स्पीकिंग ऑटोमेटिकली होगा, नहीं, आपको कॉन्शियसली सोचना होगा कि अब मैं स्पीकिंग करने जा रही हूँ एग्जामिनर के साथ, ये 5 मिनट मेरा या 10 मिनट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मुझे सोच समझ के बात करना है, ये सब नहीं करना है, ये सब करना है, ये सब आपको कॉन्शियसली सोचना है, और आप ऑटोमेटिकली आपका बॉडी वो करने लगेगा, ठीक है, तो वो एक हो गया। और दूसरा एक इम्पॉर्टेंट और बड़ा गलती ये आप कर रहे हो कि आप बहुत ज्यादा सेल्फ करेक्ट कर रहे हो, ठीक है, आप एक सेंटेंस बोल रहे हो फिर आपको समझ में आ रहा है कि वो ऐसा नहीं बोलना था, तो आप फिर से उसको स्टार्टिंग से बोलने लग जाते हो, ऐसा 3-4 बार हुआ है, ठीक है, ये सब आपको अभी लगेगा कि कहाँ हुआ कैसे हुआ, लेकिन आप जब इस वीडियो को फिर से देखोगे तो आपको डेफिनेटली समझ में आएगा, एंड डेफिनेटली वो आपको बहुत हेल्प भी करेगा, क्योंकि आपको लगेगा कि अच्छा मैं ऐसे बोलती हूँ, अरे यार नहीं इसको तो ठीक करना पड़ेगा, तो एक ना एक सेल्फ रिफ्लेक्शन आ जाता है आपको कि यार, क्योंकि आप तो हमेशा बात करते हो, तो बात करते वक्त क्या है आपको समझ में 5 मिनट के बाद याद भी नहीं रहता कि क्या हुआ या क्या बोला था, आपके दिमाग में यही आएगा कि नहीं यार मैंने तो अटक ही बोल दिया था उस टाइम, लेकिन जब आप देखोगे फिर से उस चीज को, फिर आप देखोगे अरे मैं अटक क्यों रही हूँ, अरे मैं ऐसा क्यों बोल दिया, क्योंकि आपको चीजें पता है लेकिन गलती हो जाती है, तो फिर आप फिर से स्टार्टिंग से उसको करेक्शन करने में लग जाते हैं, तो सेल्फ करेक्शन को कम करना है, और वो ऑटोमेटिकली तभी होगा जब आपको डेफिनेटली पता होगा कि आप क्या बोलने जा रहे हैं।
एक दो सेल्फ करेक्शन फाइन, देखो ओईटी स्पीकिंग में बहुत स्ट्रिक्ट चेकिंग नहीं है कि आपकी हर एक गलती पे वो टांग भी आपके, नहीं, लेकिन एक ही चीज को आप बार बार करोगे ना तो वो हाईलाइट हो जाता है, अरे इसका बहुत ज्यादा ओवर करेक्शन है, अरे इसका बहुत ज्यादा यूज है फिलर वर्ड का, एक दो बार में निकल जाएगा तो मैं सोचूंगा उसको कि अच्छा इसने एक बार तो फिलर वर्ड यूज किया, लेकिन आप फिर अगर यूज नहीं किए हो आगे में तो मैं भूल जाऊंगा कि आपने फिलर वर्ड यूज किया था, क्योंकि वो एक ही गलती है ना, तो वो मुझे हाईलाइट नहीं रहेगा मेरे दिमाग, क्योंकि एग्जामिनर उस दिन में पर्टिकुलरली बहुत लोगों से बात कर रहा है और उसके पास भी टाइम नहीं है इतना, आपको एक एक चीज आपका लिख लिख के रखेगा, वो जनरली देखेगा पांच छह चीजें उसको दिमाग में बार बार आएगा, वो चीज वही वो जनरल आइडिया बना देगा, आप अच्छे चीज पांच दस बार पंद्रह बार बोल दो उसको लगेगा कि आपने अच्छा स्पीकिंग किया, वही ऐसी गलतियों को आप ज्यादा रिपीट करो उसको लगेगा कि आपने गलतियां ज्यादा किया है। तो जो आपके जो करेक्शन है, खासकर जो सेल्फ करेक्शन है, कुछ बोलने जा रहे हो उसके बाद उसको काट रहे हो फिर से उसको स्टार्टिंग से बोल रहे हो, तो वो चीज थोड़ा कम करना है, वो विथ प्रैक्टिस आपको आ जाएगा, लेकिन फिर भी आपको एक कॉन्शियस डिसीजन लेना है कि आई शुड नॉट डू सेल्फ करेक्शन अ लॉट, ये आपको थोड़ा सोचना है, ठीक है। उसके बाद मैंने बोला था कि मैं सिगरेट बहुत कम किया है मैंने, ठीक है, और मैं और कम नहीं करूंगा, ठीक है, और आपने क्या रेस्पॉन्स दिया मुझे पता है, आई अप्रिशिएट योर कंसर्न, ये मेरा कंसर्न है, ये मेरा स्टेटमेंट है या मेरा कंसर्न है, डोंट बी सॉरी वी आर जस्ट लर्निंग, मैं बोला ये आपका ये मेरा कंसर्न है या ये मेरा स्टेटमेंट है, एक अच्छा स्टेटमेंट सर, इज डू यू थिंक इट इज अप्रोप्रिएट टू से आई अप्रिशिएट योर कंसर्न, यहाँ पे अगर मैं ये सेंटेंस बोलूंगा इसका मतलब क्या होता है एग्जामिनर के दिमाग में कि इसने मेरा बात समझाई नहीं, और ये रट के आई एक सेंटेंस कुछ भी मैं बोलूंगा तो उसके बाद उसको बोलना है कि आई अप्रिशिएट योर कंसर्न, और वही आपने बोल दिया, लेकिन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, भले ये स्पीकिंग एग्जाम है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू लिसन टू द पेशेंट वेरी केयरफुली एंड सी वो क्वेश्चन है या कंसर्न है या एक हैप्पी न्यूज वो दे रहा है, जैसे आपने मैंने बोला कि मैंने बहुत सिगरेट कम किया है तो आपने बोला आई एम सो हैप्पी टू हियर दैट, सो सी वहां पे आप भी समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ, इसलिए तो आपने बोला ना, मैं अगर मैं बोलता कि मेरी माँ गुजर गई 3 महीने पहले, आप बोलोगे आई वेरी हैप्पी टू हियर दैट, तो इसका मतलब आप में कुछ गड़बड़ है, आप कुछ सुने नहीं हो, समझे नहीं हो, या आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, एट द सेम टाइम जब आपको कोई स्टेटमेंट दे रहा है तो उसको बोलना आई कैन अंडरस्टैंड योर सिचुएशन, ये है यहाँ का अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट, आई कैन अंडरस्टैंड योर सिचुएशन दैट यू डोंट वॉन्ट टू क्विट स्मोकिंग एंड यू विश टू कंटिन्यू स्मोकिंग वन पैकेट ऑफ सिगरेट फॉर मी, आई कैन टोटली अंडरस्टैंड दैट, बट आई अप्रिशिएट योर कंसर्न, यहाँ पे बिग नो है, ठीक है। उसके बाद आपके ग्रामेटिकल एरर्स कम है, आई एम नॉट सेइंग एकदम निल है, लेकिन कम है, विच इज अ वेरी गुड पॉइंट, बट स्टिल यू कैन कीप इम्प्रूविंग ऑन इट, देर इज नो एक्सक्यूज फॉर ग्रामर एरर्स, वो ग्रामर एरर्स के लिए बैठ के अरे पूरा जीरो कर दो, इसको फेल कर दो, नहीं ऐसा नहीं होगा, ग्रामर एरर्स थोड़े मोड़े एक्सेप्टेबल है, सो डोंट वरी अबाउट इट, ऐसा नहीं है कि कान में चुभ रहा है आप जो बोल रहे हो मुझे, कुछ कुछ लोग के ग्रामर मिस्टेक में क्या है ना, बहुत कान में चुभ जाता है कि वो सेंटेंस ही ठीक नहीं है, तो आपके ऐसे नहीं है, आपके सेंटेंसेस वेल स्ट्रक्चर्ड है, लेकिन कहीं कहीं ग्रामेटिकल एरर्स है, विच आई थिंक अगर मैं भी आपके जगह पे होता तो मैं भी करता, एंड विच इज फाइन, तो भी आप पास हो सकते हो, नो प्रॉब्लम विद दैट, बट आई विल से कीप इन माइंड दैट एटलीस्ट आई विल ट्राई टू इम्प्रूव माई ग्रामर समहाउ, ऐसे सेंटेंसेस बोलूंगी जो मुझे ज्यादा पता है, या ऐसे सेंटेंसेस मैं करूंगी बोलने का कोशिश करूंगी जिसमें मैं 100% श्योर हूं कि मैं सही बोल रही हूँ, तो वैसे सेंटेंसेस ज्यादा आप यूज करो, ठीक है। और आपने बोला था स्मोकिंग सेसेशन के बारे में, जब हम बात कर रहे थे स्मोकिंग सेसेशन के वक्त आपने एक चीज बोला था मुझे, देर आर सो मैनी सपोर्ट प्रेजेंट, राइट, सपोर्ट्स बहुत प्रेजेंट है आपने बोला था, ठीक है, आप देखोगे बाद में, आप देखना, बस सुन लो अभी, मुझे याद है क्योंकि मैं लिख के रखा हूं, ठीक है, वरना मैं भी भूल जाता, इसलिए मैं देखो मैं लिख के इसलिए रखता हूं क्योंकि वरना मैं भी भूल जाऊंगा, इट्स क्वाइट नेचुरल। सो जब आपने बोला सपोर्ट इज प्रेजेंट, मैं बोलूंगा बेटर सेंटेंस है सपोर्ट्स आर अवेलेबल, सपोर्ट्स प्रेजेंट नहीं होते हैं, सपोर्ट्स अवेलेबल होते हैं, सर्विसेज अवेलेबल होते हैं, प्रेजेंट कौन होता है, इंसान प्रेजेंट होता है, इज प्रेजेंट टुडे, वैसे बोलते हैं, लेकिन सपोर्ट्स प्रेजेंट नहीं होते, सपोर्ट्स अवेलेबल होते हैं, जो तुम जाके उसको अवेल कर सकते हो वो सर्विस को, तो सपोर्ट्स हमेशा अवेलेबल होते हैं, कभी भी प्रेजेंट नहीं होते, ठीक है। और आपको लग रहा है आपने स्मोकिंग सेसेशन के बारे में कभी आपको कहीं पे भी सिखाया नहीं गया कि आपको स्मोकिंग सेसेशन के वक्त आपको सबसे इंपॉर्टेंट क्या बोलना है, सबसे पहले एक प्रोग्राम के बारे में
कुछ पता है आपको हॉस्पिटल में जो चलता है और बहुत ही कॉमन थिंग है वो, स्मोकिंग सेसेशन प्रोग्राम या एक्यूट स्मोकिंग प्रोग्राम? नहीं पता इसके बारे में? ओके, सो मैं आपको अभी बता देता हूँ। जब भी आपको स्मोकिंग सेसेशन के बारे में एडवाइस देना हो, ठीक है, आप बोल सकते हो पेशेंट को कि इन आवर हॉस्पिटल वी हैव एक्यूट स्मोकिंग प्रोग्राम, वुड यू लाइक टू एनरोल इन टू दैट प्रोग्राम। तो नॉर्मली क्या होता है, हर एक हॉस्पिटल में, नॉर्मली यहाँ के तो हर जगह होते हैं, इंडिया में नहीं होते इसलिए हमें नहीं पता है, लेकिन डेफिनेटली कोचिंग में पढ़ाया जाता है कि जैसे ही स्मोकिंग सेसेशन आया, आप बोल सकते हो कि हमारे हॉस्पिटल में एक स्मोकिंग सेसेशन प्रोग्राम है जिसको हमारी स्पेशलाइज्ड नर्सेस लोग चलाते हैं, और आप उस ग्रुप में अगर ज्वाइन करोगे तो उस ग्रुप में बहुत सारे लोग हैं जो आपके कंडीशन हैं, जिसके पास आपके सेम सिचुएशंस अवेलेबल हैं, और वहां पे ज्वाइन करोगे तो हम आपको हेल्प करेंगे आपका स्मोकिंग रिड्यूस करने के लिए। ओके, सो इफ यू वुड लाइक टू ज्वाइन दैट ग्रुप लेट मी नो, आई कैन डू द एप्लीकेशन फॉर यू, कुछ भी आप बोल सकते हो। ओके, तो हमेशा स्मोकिंग सेसेशन प्रोग्राम एक हॉस्पिटल में, हर एक हॉस्पिटल में होता है, तो वो आपको सबसे पहला ऑफर देना है पेशेंट को, ठीक है? Okay. उसके बाद आपने बोला देर आर सो मेनी सपोर्ट्स अवेलेबल, ठीक है, तो जब आपने सपोर्ट्स अवेलेबल है बोला तो बताओ कौन कौन सा सपोर्ट्स अवेलेबल है। क्विट स्मोकिंग, ठीक है, उसके बाद आपको दो या तीन और स्मोकिंग सेसेशन प्रोग्राम के बारे में पता होना चाहिए जो आप एडवाइस कर सकते हो पेशेंट। अगर पेशेंट ने सपोज उस टाइम पूछ दिया आपसे बताओ कौन कौन सा प्रोग्राम अवेलेबल है, तो आप क्या करो? अब आप बोलोगे अरे यार मैंने खुद ही बोला, आप खुद ही अपना गड्ढा खोद रहे हो। सो आप दो तीन प्रोग्राम पढ़ के रख लो, तीन प्रोग्राम या दो प्रोग्राम, एक क्विट स्मोकिंग प्रोग्राम और एक कोई प्रोग्राम देख के रख लो आप, ठीक है, नेट में मिल जाएगा आपको, ठीक है, दो तीन नाम रख लो आप यार, हर एक जहां पे भी वो स्मोकिंग सेसेशन आया आप वो चुपका सकते हो, वहीं पे आपको याद हो ही जाएगा क्योंकि स्मोकिंग तो बहुत ही कॉमन है, ओईटी में स्मोकिंग तो बहुत कॉमन है, आप वो यहाँ यूज कर सकते हो, ठीक है? तो हमेशा दो तीन सपोर्ट सर्विसेज या सपोर्ट प्रोग्राम आपको पता होना चाहिए जो चलता है नॉर्मली, ठीक है? उसके बाद मैंने अपने जॉब के बारे में बोल रहा था मैं आपको, ठीक है, मैं काफी स्ट्रेस हूँ, मेरे तीन बच्चे हैं और मैं काफी स्ट्रेस के वजह से मैं स्मोकिंग कर रहा हूं। तो एज ए नर्स जब एक पेशेंट बोल रहा है कि उसका कॉज क्या है, तो आपको क्या करना चाहिए एज ए नर्स? मेरे जॉब के बारे में, मेरे फैमिली के बारे में या मेरे स्ट्रेस के बारे में आपको ज्यादा क्वेश्चन पूछना चाहिए या नहीं चाहिए? सर ट्रिगर तो फाइंड आउट करना ही है, तो क्वेश्चन तो पूछना ही होगा। ओके, आपने स्ट्रेस के बारे में क्या क्या पूछा मेरे से, पर्टिकुलरली स्ट्रेस के बारे में? एंड इस स्पीकिंग में काफी स्ट्रेसफुल हूं मैं, वो आप मेरे बातों से भी समझ रहे हो कि मैं काफी स्ट्रेसफुल हूं, और आपके कार्ड में भी लिखा हुआ है कि आई लीड अ वेरी बिजी लाइफ विद एन इंश्योरेंस एंड विद एन इंश्योरेंस जॉब एंड अ फैमिली ऑफ 3 children, ठीक है? अब जब मैं बिजी हूं, मेरा इंश्योरेंस जॉब है और मेरे पास 3 children को संभालना है, ऑब्वियसली मैं परेशान तो रहूंगी, ठीक है? तो एज ए नर्स आपका एडवाइस उस चीज को लेके सबसे पहला होना चाहिए कि आई बाई वॉट यू आर सेइंग कल्पना, आई फील दैट द रीजन वाई यू आर नॉट एबल टू क्विट स्मोकिंग इज बिकॉज ऑफ योर स्ट्रेसफुल लाइफ, हैव यू एवर थॉट ऑफ चेंजिंग योर जॉब, हैव यू एवर थॉट ऑफ टेकिंग सम टाइम ऑफ फ्रॉम द जॉब? आई कैन अंडरस्टैंड दैट मैनेजिंग 3 children्स अलॉन्ग विद द जॉब इज क्वाइट डिफिकल्ट. Have you ever thought of changing your job? Because I think the stress is causing a lot of issues. And would you mind, you know, thinking about it sometime? So, वो आप एक perspective दे रहे हो patient को कि उसका trigger point को आप solve करने की कोशिश कर रहे हो rather than advice. क्योंकि इस patient को बहुत सालों से COPD है और उसको बहुत advice मिल चुका है. तो कम कर दो बोलने से वो नहीं सुनने वाला है, क्योंकि वो काफी रिलक्टेंट है यहाँ पे, वो नहीं सुन रहा आपकी बातें, वो रिलक्टेंट है कि उसको नहीं छोड़ना है सिगरेट स्मोकिंग. तो आपको ऐसे जगह पकड़ना है जहां पे इसको इससे पहले कोई एडवाइस ना मिला हो, तो वो यहाँ पे था स्ट्रेस. तो आपको स्ट्रेस के बारे में थोड़ा और बातें करना था, ठीक है? और उसके बाद आपको लिखा हुआ था ऑफर इमोशनल एंड साइकोलॉजिकल सपोर्ट, ठीक है? आपने उसमें क्या इमोशनल सपोर्ट दिया मुझे और क्या साइकोलॉजिकल सपोर्ट दिया? कुछ नहीं. सो टेक्निकली आपने वो पूरा छोड़ ही दिया,
एट द सेम टाइम आपने स्पीकिंग भी कर लिया लेकिन आपने पॉइंट छोड़ दिया. तो देखो इमोशनल सपोर्ट आप इसमें कैसे दोगे, एक ऐसे स्पीकिंग में इमोशनल सपोर्ट कैसे दोगे. अगर मुझे फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, अगर मुझे कुछ प्रॉब्लम है इमोशनली मैं बहुत डाउन हूँ, तो आप अगर मेरे दोस्त होते या आप मेरे फ्रेंड हो कुछ भी होते तो आप मुझे सबसे पहले आके क्या बोलते हैं अगर मैं इमोशनली डाउन हूँ तो? लाइक रिलैक्स करने के लिए स्ट्रेटजीज बताते. आप मेरे दोस्त हो आके स्ट्रेटजीज डायरेक्ट बोलोगे ये ले स्ट्रेटजी, ये ले स्ट्रेटजी, ये ले दूसरा, ये ले तीसरा, ऐसे बोलोगे? नहीं ना, आपको पता नहीं है क्या प्रॉब्लम है तो आप सबसे पहले क्या करोगे? फाइंड आउट करूंगी कि वो किस क्यों से ये प्रॉब्लम हो रही है. और यहाँ पे तो आप समझ गए हो उसको स्ट्रेस हो रहा है, ये तो आप समझ चुके हो. ठीक है, अब जब आपको समझ में आ चुका है कि क्या प्रॉब्लम है, आप उसको क्या बोलोगे? सब कुछ ठीक हो जाएगा या सब कुछ और बिगड़ जाएगा? काम डाउन, एवरीथिंग इज ओके विद द टाइम. तो यही है इमोशनल सपोर्ट, कोई पहाड़ तोड़ना नहीं है इसमें. आई कैन अंडरस्टैंड कल्पना दैट यू आर गोइंग थ्रू अ लॉट ऑफ थिंग्स, बट ट्रस्ट मी यू विल बी फाइन. वी आर ऑल हियर टू हेल्प यू एंड यू आर इन सेफ हैंड्स एंड वी विल मेक श्योर दैट यू you know somehow cut down your smoking and we are here to help you always as you know. ye ho gaya emotional support, theek hai. ab psychological support, psychological matlab wo bol rahi hai ki wo smoking chhod hi nahi sakti hai, theek hai. aur aapko usko psychological support dena hai ki usse ho sakta hai, wo hai psychological support yahan pe, kyunki wo man mein soch liya hai ki usse nahi hone wala hai chhod. तो आपको साइकोलॉजिकली उसको क्या सपोर्ट देना है? आई कैन अंडरस्टैंड दैट यू डोंट वांट टू यू नो रिड्यूस योर स्मोकिंग एट ऑल एट दिस स्टेज, बट लेट मी टेल यू दैट यू कैन डेफिनेटली डू इट इफ यू हैव अ स्ट्रांग विल, यू कैन डेफिनेटली डू दैट एंड आई बिलीव दैट यू विल कम आउट ऑफ दिस वेरी सून. ये हो गया साइकोलॉजिकल सपोर्ट, कुछ और नहीं करना है आपको. सिचुएशन देखना है, उसको बोलना है काम डाउन, काम डाउन, यू विल बी ऑलराइट. ये हो गया इमोशनल सपोर्ट. साइकोलॉजिकल सपोर्ट, यू कैन डू इट. यही है ये साइकोलॉजिकल भी, इतना ही है. तो ये चीज इंपॉर्टेंट है, ठीक है. कमिंग टू द लास्ट मिस्टेक यू डिड इज अबाउट सजेस्ट अदर मेथड्स टू रिड्यूस स्ट्रेस, राइट. सो मैंने जब पूछा डी स्ट्रेसिंग मतलब स्ट्रेस कम करने के सजेशन, तो आपने कौन कौन से सजेशन दिए मुझे? मेडिटेशन करना मुझे पसंद ही नहीं है, मुझे पसंद ही नहीं है. आपको पता था? लेकिन आपने तो मुझे करने के लिए बोल दिया, तो मेरा पर्सपेक्टिव कौन चेक करेगा? आपको जो पसंद है वही मैं भी करूं शायद, शायद. और उसके बाद क्या बोला? मेडिटेशन के बाद आपने क्या बोला? कुकिंग, कुकिंग भी बोला था आपने. मुझे तो कुकिंग आता ही नहीं है, मैं कैसे करूं? सो व्हाट आई वांट टू टेल यू फ्रॉम दिस पॉइंट इज आस्क what the patient enjoys the most. So in this case, I think she has 3 children, right? So she would definitely enjoy some family time for sure, because she is a very busy person and she has a very stressful life. As a mother of 3 children, I think she will be very happy if she will spend some quality time with the family. Yes, sir. And if she likes, but still you can, this is a guess. ये हम guess कर रहे हैं कि उसको अच्छा लगेगा. लेकिन फिर भी हम इसको कैसे बोलेंगे? Do you like spending some time with the family? I know you have a very busy job, but have you ever thought of spending some time with your kids and family? And that will be really helpful to come out of the stress. A patient bolega, "No, I don't like that." So, bola, it's completely fine. Tumne to ek option diya hai na bas. Tumne to usko bola nahi hai ki karo. Kabhi bhi do this, kabhi mat bolna. Could you do this for me? Pooch sakte ho, lekin advice order nahi de sakte ho. You do some meditation, do some exercise, do some cooking. Nahi. Would you like to do some cooking? Are you interested in cooking? Do you like to exercise? Would you like walking? Would you like to do some meditations? Have you ever tried that? Ab kya hai, tumko patient ka perspective mil jayega ki oh yes, I like meditation. Bola yes, then please do some meditation, because scientifically it has shown that the person who does meditation have low stress levels. Yeah, bol sakte ho. पेशेंट बोलता है नो आई डोंट लाइक मेडिटेशन, दैट्स कंप्लीटली फाइन कल्पना जी, सॉरी जी कल्पना, दैट्स कंप्लीटली फाइन कल्पना. आई कैन गिव यू सम अदर अल्टरनेटिव्स. परफेक्ट. पेशेंट बोलता है नो आई हैव नेवर डन मेडिटेशन इन माय लाइफ, दैट्स परफेक्टली फाइन कल्पना. वुड यू लाइक टू गिव इट अ ट्राई?
And I can tell you that, or I can assure you that, doing, ek second, koi phone kar raha hai. Yes. So you can tell that I can assure you that if you try to do some meditation, it may definitely help you. So these things are the things which you could use and definitely. आप एक बार imagine करके देखो कि आप अगर ये सब जो मैं बोला हूँ, अगर उसके 10-20% भी आप implement कर लेते हो, so your speaking will go a little bit more up the level. Okay? I think you're missing key points. कि आपको जो main passing points है ना, वही आप miss कर रहे हो. आप वहाँ पे क्या English में लगातार बोल रहे हो, वो सब से उन लोग को कोई लेना देना नहीं. ये जो इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं ना, यही वो एसेस कर रहे हैं, क्योंकि वो उनके पास, आप बताओ मुझे, वो आपको 5 मिनट में एसेस करने वाले हैं कि नहीं? 5 मिनट में आपको एसेस करने वाले हैं. तो उतने में आपको दिखा देना है उनको कि आपके पास क्या क्या अच्छी स्किल्स हैं, और अच्छी स्किल्स यही सब ओईटी में यही एसेस किया जाता है. और ये आप बेटर कर दोगे 5 मिनट में, तो कोई दिक्कत नहीं. बाहर जाके आप कितना भी गलत बात कर लो, कोई मैटर नहीं करता है. बाहर जाके आप कितनी भी टूटी फूटी, कितने भी फिलर वर्ड यूज कर लो, कोई पूछेगा नहीं आपको. वो 5 मिनट आपको कॉन्शियसली सोचना है कि I won't use filler words, I will be that, I will be this, okay? And after all these things, I'll tell you just one more last correction from my side, that is, tone में आपकी थोड़ी सी ऊंच नीच नहीं. ऊंच नीच का मतलब, लड़की हो आप इसलिए थोड़ा बेटर है आपका क्वालिटी, ठीक है? क्योंकि लड़कियों की आवाज मोटी नहीं होती है ज्यादा, ठीक है? तो आपकी आवाज सुनने में काफी ठीक है, लेकिन आपकी आवाज एक बहुत ही नॉर्मल स्टेज में, मतलब अगर देखा जाए एक पैरामीटर को लेके, तो आपकी साउंड ऐसी है, ऐसे जा रही है इस लेवल में. लेकिन साउंड की लेवल ऐसे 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 होनी चाहिए. अब ये ऊपर कब जाना चाहिए? जब आप कोई चीज पे स्ट्रेस डाल रहे हो. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. अब देखो यहां पे आप इंपॉर्टेंट पे आप स्ट्रेस दे रहे हो, तो स्ट्रेस बहुत इंपॉर्टेंट है ओईटी स्पीकिंग में. इवन व्हेन आई एम टॉकिंग, एट सम पॉइंट आई एम पुटिंग मोर स्ट्रेस. देखो जैसे अभी मोर स्ट्रेस पे मैंने ज्यादा स्ट्रेस दिया, एट द सेम टाइम समवेयर आई एम रिलैक्सिंग. So that is the way you should speak. Your muse, your talk, you know, your talk during the OET should be like a melody. Upar niche jana chahiye. Hamesha agar aap ek constant tone mein baat kar rahe ho, to wo ek effective speaking nahi hai. Agar aap ek bad news de rahe ho patient ko, suppose ek cancer ka ek news de rahe ho, will you be like, oh hello, you have cancer? Aise bologe aap? Nahi. Hello, I am very sorry to tell you that the doctor have confirmed that your mother have cancer, and I'm so sorry to tell this information. Ab dekho awaaz kaise ho gaya. Ab patient aaj ghar jaane wala hai, you're giving a happy news. Hello Mr. Raj, I am very happy to tell you that you're going home today. Are you delighted about it? Ab dekho awaaz meri kahan. Ye ho gaya aapki situation ke hisab se awaaz ko change karna. Isko bolte hain voice modulation, which is very important. Normally it is very good in girls. The problem lies with the voice, and I had the same problem. My voice is too hard. Mera jo awaaz hai, kafi high pitch hai mera awaaz. When I was preparing for OET, my teacher said to me that you're always high pitched, but that is not how it should be at all. You are speaking good, everything is good, but mere awaaz mein sympathy nahi aa raha hai, empathy nahi aa raha hai. Kyun pata hai? Kyunki mera pitch kafi high hai. So I practiced saying in a melodious tone, in a, you know, melody tone, and I think that was the best advice I got, and till now I use it. And that's why when people speak to me, they say that, oh Akhil sir, aapka communication level bahut acha hai. But I'm not doing something, you know, rocket science, kuch nahi kar raha hu main bas jo mujhe advisors mile the usko main hubahu follow kar raha hu. So if you try to be a little bit melodious, and you should know when it is, when you should put stress on some particular thing, and when you should not. अगर आप वो समझ जाओगे ना, तो आपकी स्पीकिंग ओवरऑल बहुत और अच्छी हो जाएगी, ठीक है? Coming to your good things, what you said, okay? You knew आप कौन से सेटिंग में हो, ठीक है? So you introduced yourself very well, I would say. Self corrections था, but at least introduction आपने छोड़ा नहीं. So introduction is the very good, you know, and very important part of the OET speaking. आपको introduce करना आना ही चाहिए, और वो छूटना नहीं चाहिए कभी. So you introduced very well, and you explained the reason why you are here today. आपने बोला कि मैं यहाँ पे क्यों हूँ, क्या चीज के बारे में बात करने के लिए आई हूँ, and you were always taking permissions from the patient, like if you don't mind, can I proceed? ठीक है? तो these are all the things which is very very important, and you did it perfectly fine. And the
The next is about your explanations. Your explanations are very, very good. Okay. Whenever you wanted to explain something, you did explain very well in English. And there were very minor grammatical errors, which is totally fine. So your explanations are also very good. OET speaking में information gathering बोल के एक जगह है जहां पे वो आपको marks देते हैं. तो उसमें आपको questions पूछना है और आपको provide करना भी है information. तो उस चीज में आप बहुत ही अच्छा कर रहे हो, ठीक है. और overall task completion भी आपका काफी अच्छा है. आज मैंने time लेके नहीं किया, लेकिन next बार हम definitely task time लेके भी करेंगे, ताकि आपको समझ में आए कि आपका पेस कितना ज्यादा होना चाहिए, कितना स्लो होना चाहिए, ठीक है. ओवरऑल ए वेरी गुड स्पीकिंग. एंड कुछ नहीं लिखा हुआ है इसमें, फिर भी आपको बोलने का ये होना चाहिए, ठीक है. आपको देखो, मैं बोलूंगा जो नीचे लिखा हुआ है ना, जो टास्क, वो कोई काम का ही नहीं होगा अगर आप बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन नहीं समझे हो. तो जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन ऊपर दिया रहता है ना, उसको आप अच्छे से समझो. अगर आप वो समझ गए ना, आप अपने आप एक रोल प्ले बना सकते हो. आप वो पढ़ लोगे, पेशेंट बिजी है, पेशेंट का भी लाइफ बिजी है, उसको ये प्रॉब्लम हो रहा है, और आप स्मोकिंग सेशन पे बात करने जा रहे हो. आपको कोई बुलेट पॉइंट की जरूरत ही नहीं है. अंदर जाओ, बुलेट पॉइंट की जरूरत नहीं. आप समझ गए हो ना, पहला क्या है आपको, मैं यहाँ पे क्यों आई, स्मोकिंग सेशन. स्मोकिंग सेशन के बारे में बोलो, क्वेश्चन पूछो, सीओपीडी के बारे में बताओ कि आपको ये सब प्रॉब्लम है, इसलिए आप स्मोकिंग करते रहोगे तो आपको बहुत डिफिकल्टी हो रहा है. आपने कभी स्मोकिंग छोड़ने का ट्राई किया या नहीं किया, वो बोलेगा हाँ या ना, जो भी बोलेगा उसके हिसाब से आप बोलो. उसके बाद वो बोलेगा, फिर वो जॉब के बारे में बोलेगा, तब आप बोलो कि जॉब से बचने के लिए, जॉब का स्ट्रेस हटाने के लिए उसको क्या करना चाहिए. तो ऑटोमेटिकली स्पीकिंग हो जाएगा. आपको इस सबका कोई जरूरत ही नहीं है टास्क का. टास्क को हम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि टास्क अगर लंबे लंबे होंगे तो हम सब कुछ अच्छा कर लेंगे. मैं बता रहा हूं, अगर टास्क बड़े बड़े आ गए ना, ना 3 मिनट में पूरा रोल प्ले पढ़ पाओगे, ना आप अच्छे से प्रिपेयर हो पाओगे, ना आप अच्छे से बोल पाओगे. अगर टास्क आपकी छोटी है और बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन बड़ी है, तो बहुत अच्छी बात होती है. अगर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन कम मिल जाएगा ना आपको, तो आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या बोलना है, पेशेंट का हिस्ट्री क्या है, पेशेंट क्यों आया है. बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन पहले ही बोल देता है बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन. तो ऑलवेज यूज योर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन एज योर वेपन, ठीक है. टास्क हमेशा दिए रहेंगे, लेकिन कभी ज्यादा कभी कम. मेनली समझना कि आपका रोल क्या है. आज मैं यहाँ पे आई हूँ उसका स्मोकिंग सेशन के लिए एडवाइस देने के, तो आपका मेन कॉन्सेप्ट ही वही होना चाहिए इसका स्मोकिंग सेशन से मतलब है, और क्यों कम कर रहा है, क्यों कम करना है, कैसे कम करना है, उसके 3-4 तरीके आपके पास याद होने चाहिए. और वो आप बोल दो, आपका स्पीकिंग सॉर्टेड है. और जो जो मैंने बोला, ये सब चीजों को थोड़ा सा माइंडफुली आपको, कॉन्शियसली आपको डालना पड़ेगा अपने स्पीकिंग में, विच विल डेफिनेटली हेल्प यू. आपने एग्जाम वगैरह बुक किया है, ऐसा कुछ किया है? Yes, sir. 28th October. But all these things will definitely help you. I'll definitely try to do more speaking with you. अभी मेरा आज कौन सा डेट है, 21st ना, ओके. अभी जब भी मेरा छुट्टी होगा, डेफिनेटली मैं आपके साथ एक दो स्पीकिंग डेफिनेटली करूंगा जब भी मेरी छुट्टी होगी. सो एटलीस्ट यू विल गेन सम प्रैक्टिस, ओके. बट यू आर डूइंग वेल एंड ऑलवेज कीप दीज थिंग्स इन माइंड, ओके. डिड यू फाइंड इट हेल्पफुल? वेरी इंफॉर्मेटिव क्लास सर, बिकॉज़ आई डिडंट नो सम पॉइंट्स. देयर आर सो मेनी पॉइंट्स, क्योंकि एक स्पीकिंग से मैं आपको सब कुछ नहीं सिखा पाऊंगा ना, क्योंकि जितना ज्यादा आप मेरे से स्पीकिंग करोगे, आप उतना चीजें मुझे समझ में आएगा आपके बारे में, उतना ज्यादा हम बोलेंगे. तो डेफिनेटली बिफोर द एग्जाम आई विल मेक श्योर दैट यू, जो भी आप 10 गलतियां करने वाले थे एग्जाम में, उसको मैं एटलीस्ट 1-2 गलतियां करके कम करवा दूंगा. तो सपोज आप मेरे से स्पीकिंग नहीं करते और ओईटी में जाके एग्जाम के दिन 10 गलतियां करते, तो एटलीस्ट मेरे से आप स्पीकिंग कर रहे हो तो 10 की जगह आप 2 या 3 ही करोगे. मैं उतना तो मेक श्योर कर लूंगा आपको. लेकिन फिर भी ऑलवेज कीप इन माइंड, बी वेरी पोलाइट, ask for permission, ask plenty of questions, look for patient's perspective before giving any advice, make sure the patient is happy to do that or not. Can you tell a Hindu person to eat meat if they are not vegetarian or vegetarian? Especially dietary advice aap dene ja rahe ho koi ek situation mein, theek hai. Aapko bolna hai ki aapke isme card bhi diya hua hai ki usko meat khane ke liye bolo, par aap bologe acha card mein to likha hai, okay please eat some meat. Patient bolega sorry I don't want it, I'm a vegetarian. क्या बोलोगे आप? Oh, I am very sorry. क्यों अपने आपको वो एक ये दे रहे हो आप? देखे हो मीट के बारे में लिखा हुआ है. चालू ऐसे करो. Can you please tell me, are you a vegetarian or a non-vegetarian? बस आपको पूरा क्लियर हो गया. अब आपको आप वेजिटेरियन होंगे तो उसके हिसाब से बोलो, नॉन वेज है तो उसके हिसाब से बोलो. एक क्वेश्चन जो सब कुछ चेंज कर देगा. वही एक क्वेश्चन आपने छोड़ दिया, सब कुछ गलती हो जाएगा. बोलोगे पोर्क खाओ, मीट खाओ, मछली खाओ, सब कुछ बोलने के बाद लास्ट में बोलेगा ये तो मैं कुछ नहीं खा सकता, फिर आपको फिर से चालू करना है शुरुआत से. तो ऑलवेज बी 1 step ahead of the examiner. हमेशा सोचो कि मैं कैसे गलतियां कम करूं.
ठीक है, और ये सब चीजें यूज करो, ट्राई टू यू नो रिड्यूस योर इरस, जो भी मैंने बोला है उस चीज को और एक बार ध्यान से सोचो कि आप कैसे उसको कम कर सकते हो। हर एक लोग का गलतियां कम करने का तरीका अलग अलग है, तो आप सोचो आप कैसे कम करोगे, और डेफिनेटली यू आर गोइंग टू द राइट डायरेक्शन, कीप प्रैक्टिसिंग मोर एंड मोर, देयर इज बहुत कम टाइम बचा आपके पास, मिनिमम 12 घंटे से ज्यादा ही पढ़ना है आपको। आप ड्यूटी भी कर रहे हो कहीं, घर पे ही हो, 12-13 घंटा पढ़ते हो हर दिन, नहीं मत बोलना बस मुझे, यू डूइंग अ मिस्टेक, आई एम नॉट सेइंग श्रुति, श्रुति आई एम नॉट सेइंग, नो सिक्स, मैं मुझे मत सिखाओ, 6 घंटा 4 घंटे आपके हर एक प्रैक्टिस में निकल जाएगा, मतलब प्रैक्टिस आप एक मॉड्यूल को एक दिन 1 घंटे प्रैक्टिस करोगे तो 4 मॉड्यूल करने में कितना लगेगा आपको, 4 घंटे स्पीकिंग, 3 घंटे ले लो क्योंकि स्पीकिंग तो आपको खुद से ही करना पड़ेगा, 3 घंटे तो आपको प्रैक्टिस में निकल गए, प्रैक्टिस और प्रिपरेशन अलग चीज है, प्रैक्टिस और प्रिपरेशन अलग चीज है, इसको प्लीज आप मिक्स मत करो। एग्जाम्पल, ठीक है, मॉक टेस्ट देने को आप प्रिपरेशन बोलते हो, जैसे आप 10th का बोर्ड एग्जाम दिए थे, ठीक है, तो 10th में बोर्ड से पहले और एक एग्जाम होता है ना, बीच में मिड टर्म एक होता है ना, ठीक है, प्री बोर्ड, आप वो एग्जाम देते हो, अगर ऐसा आप 10 एग्जाम दे दोगे इसका मतलब आपने प्रिपेयर किया है या आपने एग्जाम दिया है, आपने एग्जाम दिया, वो टेस्ट है, वो आपका टेस्ट है, वही जो आप प्रैक्टिस करते हो ना वो आपका टेस्ट है, वो प्रिपरेशन नहीं है, प्रिपरेशन इज वेर यू लर्न समथिंग, लाइक राइटिंग में आज आप सीखे क्या, एक लेटर लिखने को प्रिपरेशन नहीं बोलते हैं, वो आपका प्रैक्टिस है कि जो आप सीख रहे हो, आपने एक लेटर लिखा वो तो प्रैक्टिस हुआ, लेकिन आप बोल रहे हो कि सर मैं तो पढ़ रही हूं, वो पढ़ना नहीं होता, वो प्रैक्टिस करना होता है, प्रैक्टिस अलग है प्रिपरेशन अलग है, प्रिपरेशन में आपको जाके देखना पड़ेगा यूट्यूब में कि राइटिंग को कैसे बेटर बनाना है, कौन कौन सा गलतियां मैं कर रही हूं, क्या क्या बेटर बेटर सेंटेंसेस, कैसे कैसे लेटर डिफरेंट डिफरेंट लिखा जा सकता है, मैं और भी क्या क्या इंप्रूवमेंट कर सकती हूं, ये चीजों पे अगर आप 1 घंटा बैठ के पढ़ोगे उसको बोलते हैं प्रिपरेशन। स्पीकिंग 2-3 घंटे लेके आप देखो कौन कौन से अलग अलग वर्ड्स मैं यूज कर सकती हूँ, कौन कौन से अलग अलग फ्रेजेस यूज कर सकती हूँ, हर एक सिचुएशन में मुझे क्या बोलना चाहिए क्या नहीं बोलना चाहिए, लिखो पढ़ो, उसको बोलते हैं प्रिपरेशन। और जो हम अभी किए इसको प्रिपरेशन नहीं बोलते, इसको प्रैक्टिस बोलते हैं, ठीक है। तो देखा जाए तो आप 3-4 घंटे से भी कम प्रैक्टिस कर रहे हो, मतलब प्रिपेयर कर रहे हो, प्रैक्टिस में ज्यादा टाइम आपका जा रहा है, सो मेक श्योर, इसलिए मैं बोलता हूँ 10 या 16 तो वो लोग करते हैं जो पागलों की तरह पढ़ते हैं। What I am trying to say is that exam बहुत महंगा है, ठीक है? जी। आपको अगर बोल दिया जाए कि आप पास हो तो how happy you will be? Very happy, right? अगर पास होने के बाद अगर आपको बोला जाए अरे पास हो गया, you will be very happy। खुदा ना करे अगर ऐसा हो कि अगर नहीं निकला और उस टाइम आपसे कोई पूछे कि या कोई बोले अगर तू 2 घंटा रोज पढ़ी होती ना और एक्स्ट्रा तो शायद पास कर जाती, एंड यू विल थिंक एट दैट टाइम कि यार मैं रेडी थी यार वो करने के लिए, लेकिन दैट विल ओनली कम टू योर माइंड व्हेन द रिजल्ट इज आउट। सो नाउ योर रिजल्ट इज नॉट आउट, एटलीस्ट 8-10 आवर्स कोई काम नहीं, अगर तुम काम ड्यूटी ड्यूटी कर रहे हो तो फिर भी मैं बोलता कि तुम्हें एटलीस्ट 6-7 घंटा पढ़ना है, तो घर पे हो देयर इज नो लिमिट टू इट, 7-8 घंटा है, गो थ्रू न्यूमरस थिंग्स, यूट्यूब में ऐसा कोई वीडियो नहीं होना चाहिए जो आपने नहीं देखा हो, क्योंकि यू हैव द टाइम, यू हैव इंटरनेट कनेक्शंस, but you're not doing it, आप चांस लेना चाहते हो, आप रिस्क लेना चाहते हो एग्जाम के लिए, नहीं तो फिर क्यों ले रहे हो, आप ले रहे हो, लेकिन यू आर डूइंग इट राइट नाउ, आई नो यू आर प्रिपेयरिंग, यू आर डूइंग वेरी बेस्ट, ओके दैट्स फाइन, बट इज देयर एनी चांस, आप मुझे बोलो कि आप और कर सकते हो या आप मैक्सिमम अपना कर रहे हो या आप और कर सकते हो प्रैक्टिस बढ़िया, कर सकते हो सर, बस मुझे यही सुनना था, ठीक है, बस मुझे यही सुनना था कि आप और कर सकते हो, आप खुद ही बोल रहे हो, ओके, सो दिस सेल्फ रियलाइजेशन शुड बी देयर कि एट द एंड ऑफ द डे अगर कुछ खराब होता है बुरा होता है सो यू हैव योरसेल्फ टू ब्लेम दैट मैं और कर सकती थी लेकिन मैंने नहीं किया, और क्यों नहीं किया ना एक बहुत चुभने वाला क्वेश्चन होगा आपके पास में, सो डोंट गेट दैट क्वेश्चन टू योरसेल्फ, ठीक है, वेक अप, स्टडी, सोचो अगर ये पास कर लिया जिंदगी में और कोई पढ़ाई नहीं है तो और क्या चाहिए, and it is just English, it is nothing else, so indulge yourself into OET for the next jitna bhi din bacha hai, 7 din 6 din bacha hai, 6 din mein 10 ghante 10 ghante se to kam
नो चांस. इफ यू कैन डू मोर आई विल बी मोर देन हैप्पी फॉर यू. श्रुति सी इट डजंट मैटर आप कहां से पढ़े हो, आप कोई भी जो मेरे कोचिंग से पढ़े हो, कहीं से पढ़े, आई डोंट केयर अबाउट इट. एट द एंड ऑफ द डे इफ यू विल रीच समवेयर आई विल बी हैप्पी दैट अच्छा मैंने इनको बोला था थोड़ा और पढ़ने के लिए और इन्होंने किया एंड आई एम सो हैप्पी फॉर इट. इफ यू पास आई थिंक आई विल बी अ पार्ट ऑफ योर यू नो हैप्पीनेस एज वेल. दैट इज व्हाट ऑल आई नीड. यू नो आप यहाँ आ जाओगे तब आप समझोगे कि इतना जो प्रोसेस था ना ये कितना आसान था. अभी आपको लग रहा है कि पढ़ना डिफिकल्ट है, वो डिफिकल्ट है, ये डिफिकल्ट है, लेकिन मैं बता रहा हूँ इट इज वेरी इजी. यू जस्ट हैव वन एग्जाम टू पास, यू जस्ट हैव टाइम. आपके पास वो लक्जरी है कि घर बैठे आप पढ़ रहे हो. कितने लोग जॉब छोड़ ही नहीं सकते हैं, पता है आपको? आपके पास वो लक्जरी है जॉब छोड़ के पढ़ने का. एंड आई नो कि पढ़ने का मन नहीं करता यार, नॉर्मली किसी को नहीं करता, मेरे को भी नहीं करता था. लेकिन अगर आपको बोल दिया जाए वही ना, छह तो बचा, चार पांच घंटे में आराम से पढ़ लेती हूँ, फिर उसके बाद उसके बाद दो तीन घंटा रेस्ट लो, उसके बाद फिर बैठ जाओ. डोंट लेट योर माइंड थिंक. छह घंटे से ज्यादा एक घंटा मत सो, बस अगले छह दिन के लिए मैं बोल रहा हूँ. उसके एग्जाम के बाद तुम 12 घंटा या तुम एक काम करो 24 घंटा सो जाना, ठीक है? 24 घंटा सो जाना, हर दिन 24 घंटा सोना, बट 6 आई एम जस्ट आस्किंग यू टू डू इट फॉर 6 नथिंग एल्स डियर, नथिंग एल्स, 6 and that will definitely help you. सोचो आप इतना प्रैक्टिस के साथ जाओगे तो आप में भी कॉन्फिडेंस रहेगा ना कि यार मैं बहुत प्रैक्टिस करके आई हूँ अभी, ठीक है? तो वो एक कंसिस्टेंसी लेके जाओ एग्जाम में, ठीक है? एग्जाम बहुत ही ड्रेनिंग है, 4 आपको बैठ के एग्जाम लिखना है उधर, वो भी नॉन स्टॉप, एक के बाद एक के बाद एक के बाद. अगर आप ऑलरेडी 5-6 7-8 दिन में 12 पढ़ रहे हो तो आपके लिए तो वो तो कुछ भी नहीं होगा. तो ये सब चीजें ना बहुत ही क्या बोलते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके हैं, लेकिन कोई बताता नहीं है ना, कोई लोग इतना सोचता भी है. तो मैंने ये सब फर्स्ट हैंड किया है और मैंने बहुत लोग को ये सब करवाया है, समझाया है, और बहुत लोग को हेल्प भी मिलता है ये सब चीजों से. आप भी करके देखो, डेफिनेटली आपको भी शायद हेल्प मिलेगा. तो यही सब है, ठीक है? एनीवे विल डेफिनेटली डू मोर स्पीकिंग विद यू व्हेनेवर आई गेट टाइम, आई विल लेट यू नो, ठीक है? ओके, थैंक यू सो मच एंड होपफुली कुछ हेल्प मिला हो आपको इससे, ठीक है? बहुत मिला सर, थैंक यू सो मच. नो वरीज डियर, थैंक यू सो मच सर, ठीक है? ओके डियर, थैंक यू. तो ये था श्रुति जी के साथ हमारा स्पीकिंग, काफी अच्छा किया उन्होंने और आप लोगों ने भी देखा हमने क्या क्या उनको एडवाइस दिया है. और ये कमल अकेडमी में पढ़ती हैं और अच्छा स्पीकिंग करती हैं क्योंकि इनकी इंग्लिश अच्छी है और इनको बस थोड़ी मोड़ी जरूरत थी ज्यादा समझाने की वो कहाँ ज्यादा गलतियां कर रही हैं. और ऑन टॉप ऑफ दैट काफी बच्चे ये गलती करते हैं कि वो प्रैक्टिस नहीं करते बहुत ज्यादा खुद से, क्योंकि टाइम बहुत ज्यादा है उनके पास लेकिन वो उतना प्रैक्टिस नहीं करते. जैसे आप लोगों ने खुद देखा, उन्होंने खुद बोला कि वो ज्यादा पढ़ती नहीं है. तो अगर फेलियर का कोई चांस होगा तो आप ब्लेम किसको करोगे? खुद को ही सबसे पहले करोगे, क्योंकि आपको पता था कि आप ज्यादा कर सकते हो फिर भी आपने ज्यादा नहीं किया. आपको अगर आप चाहते हो कि आपकी मैं गलतियों को समझाऊं आपको और आपके जो अच्छाइयां हैं उसको भी मैं आपको बताऊं, तो आप मुझे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे मैसेज कर सकते हो. और अगर आप वीडियो ऑन करके ऐसे यूट्यूब में डालने के लिए रेडी हो आपका अगर वीडियो, तो ही मुझे मैसेज करना. और ऐसे ही क्या पता आप ही नेक्स्ट हो और आपको भी बहुत ज्यादा सीखने को मिलेगा, आई होप. एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस. मुझे पता है काफी लंबा वीडियो है लेकिन मेरे ख्याल से कोई भी आज तक हिंदी में ऐसा वीडियो नहीं बनाया है, तो मैंने कोशिश कर रहा हूँ अपने तरफ से. बहुत सारी गलतियां मेरे से भी हो रही होगी शायद, प्लीज उसको माफ करिएगा. और देखते रहिए ऐसे ही, काफी ही दोस्तों को शेयर कीजिए, क्योंकि मैं बहुत सारी चीजें सोचा हूँ आप लोगों के लिए, लेकिन आप लोग की सपोर्ट ही सबसे इम्पोर्टेंट है. अगर वही नहीं है तो ये सब करने का कोई फायदा ही नहीं होगा. तो आई होप आप सब लोग इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट तो जरूर करना और बताना आपको कैसे लगा. और अगर आपको करना है स्पीकिंग मेरे साथ तो जो मैं बोला था वो ही करिएगा और मैं आपको जल्दी ही जल्दी कॉन्टैक्ट करूंगा. ऐसे ही किसी और वीडियो में बहुत ही जल्द मिलेंगे. तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय बाय.